अस्सलाम वालेकुम में मैं दीद, आप देख रहे हैं खानपुर चैनल और इस बात की और इस खबर की सभी स्टूडेंट को इंतजार होगा कि फ़ाइनल टर्म एग्ज़ाम्स होने के बाद कितनी छुट्टियां होंगी क्योंकि मिड के बाद तो कोई छुट्टियां नहीं हुई थी और सारा कुछ जल्दी जल्दी से हो गया तो बहुत स्पीड के साथ सारा कुछ चला तो अब इस बात के ऊपर भी मैं आपको थोड़ी सी कैलकुलेशन बता देता हूँ कि अब आपके पास कितनी छुट्टियाँ होंगी फाइनल एग्जाम्स के बाद चले आगे बढ़ते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे नए लोग जो हमारे चैनल को पहली दफा आते हैं या बगैर सब्सक्राइब किए हुए देखते हैं सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमारी अपडेट्स आप तक पहुंचती रहेंगी सर्च नहीं करनी पड़ेगी और नोटिफिकेशन को लाजमी ऑन कीजिएगा अब आपको पता है कि जो एग्जाम्स हैं वो आपके चले थे सताइस को आज तीसरा दिन है और ये चलेंगे तकरीबन तो कोई दस से लेकर पंद्रह तारीख तक यानी पंद्रह तक आपके एग्जाम जो है वो खत्म हो जाएंगे पंद्रह फरवरी तक और उसके बाद आप आ जाए कि आपके पास छुट्टी कितनी होगी अब चूंकि अकेडमिक कैलेंडर जो है का का स्प्रिंग 2025 का भी, आ, उसके ऊपर नहीं आया तो इसलिए थोड़ी सी मैं आपको क्लियर कर दूं और मैं एविडेंस के साथ हमेशा आपको बताता हूँ कि ताकि कोई ये ना समझे कि हमारी कोई बात गलत भी होती है तो ये। इस वक्त आप देखें तो फॉल 2024 का कैलेंडर है और यहाँ पे खत्म हो रहा है, है।, है, तो है सात अप्रैल से स्टार्ट होंगी क्लासें आपकी नेक्स्ट सेमेस्टर की और पंद्रह फेब से लेकर आगे तक यानी कितना हो जाएगा आ, मार्च का पूरा महीना आपके पास छुट्टियां हैं फरवरी की पंद्रह पंद्रह दिन आपके पास हैं मार्च भी पूरा महीना आपके पास है और उसके बाद जो आपका अप्रैल स्टार्ट होगा तो उसमें भी सात दिन आपके पास हैं तो यूं समझ लें कि तकरीबन पौने दो महीने की छुट्टियाँ हैं आपके पास और उन स्टूडेंट्स के पास जिन्होंने पहले ही पेपर अपने पंद्रह से पहले ख़त्म कर लिए होंगे उनके पास और ज्यादा छुट्टियाँ हैं तो अब जो करने वाली बात यह है कि जब सात अप्रैल से आपकी क्लासें स्टार्ट होंगी तो इसका मतलब है कि आपकी जो कोर्स सिलेक्शन है वो पहले से ओपन हो जाएगी तो आपने जो मार्च का लास्ट वीक होगा उसमें कोर्स सिलेक्शन ओपन हो जाएगा यूनिवर्सिटी की अगले सेमेस्टर की और फिर आपने कोर्स सिलेक्शन करनी है और आगे चलना है वो तो खैर जैसे वक़्त आएगा आपके साथ हमारी वीडियोस हाजिर हो जाएंगी तो ओवरऑल मैं आपको बता दूं कि जब तक क्लासें स्टार्ट नहीं होती तब तक आपके पास छुट्टियां छुट्टियां हैं और कोर्स सिलेक्शन भी कोई इतना बड़ा मामला नहीं होता कि आप परेशान हो जाएं जो फर्स्ट सेमेस्टर वाले होंगे यानी जिनका अब सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट होगा तो बड़ी आसान सी चीजें हैं लेकिन असल बात क्लासों का ही होता है लेकिन इस दौरान कुछ ऐसी चीजें हैं जिनके कुछ प्रोजेक्ट्स हैं स्टूडेंट्स के और थीसिस वर्क है तो उनकी जो फाइनल असाइनमेंट्स हैं वो एक आदि वो भी अब आलमोस्ट कलोज होने वाली हैं लेकिन उनके जो फाइनल वाइवा होगा वो इसी दौरान ही हो जाएगा और बाकी फिर उसके बाद छुट्टियाँ छुट्टी उन लोगों को भी तो चलें इंजॉय करें आप सात अप्रैल तक छुट्टियां अपने सेमेस्टर की और इस दौरान अगर यूनिवर्सिटी ने समर सेमेस्टर स्टार्ट कर दिया तो स्टूडेंट्स के पास टाइम होगा के वो भी ज्वाइन कर सकते हैं जब वो स्टार्ट हुआ तो उसके ऊपर फिर आपके साथ अलग से वीडियो शेयर कर दी जाएगी लेकिन फिलहाल इतना ही अपना ख्याल रखिएगा स्टडी का भी पेपरों पे को बेहतरीन तरीके से करें ताकि आप का जब रिजल्ट आए तो आपको बहुत ज्यादा खुशी हो वीडियो यहाँ पे खत्म कर रहे हैं अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़